नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम महालक्ष्मी विलास रस के बारे में चर्चा करेंगे। यह सन्निपात जैसे भयंकर ज्वरों तथा वातज और कफज रोगों को नष्ट करता है। सभी प्रकार के कुष्ठ और प्रमेह रोगों का भी यह नाशक है। नासूर, घोर, व्रण यानी फोड़ा, गुदा रोग, भयंकर भगंदर, अधिक दिनों से उत्पन्न शिलीपद यानी फील पांव रोग, गले की सूजन, अंत्र वृद्धि, भयंकर अतिसार यानी दस्त, खांसी, पीनस, राज्य क्षमा, बवासीर, स्थूलता, देह से दुर्गंध युक्त पसीना निकलना, आम बात, जिह्वा स्तंभ, गल ग्रह, अर्दित गल गंड, वातरक्त, उदर रोग, कर्ण रोग, नाक के रोग, आंख के रोग, मुख की विरसता, सभी प्रकार के शूल, सिर दर्द, स्त्री रोग, इन सब रोगों को यह नष्ट करता है। इस रसायन का प्रभाव विशेषतया हृदय और रक्त वाहिनी शिराओं पर होता है। किसी भी कारण से हृदय में दर्द होना, हृदय की गति में कभी बेहोश हो जाना, हृदय धड़कना या हृदय कमजोर हो अपने कार्य में असफल होना आदि उपद्रव होने पर इस रसायन के प्रयोग से अतिशीघ्र लाभ होता है। निमोनिया और इन्फ्लुएंजा में फुफ्फुस विकृत हो जाता है। फिर खांसी, श्वास, ज्वर, हृदय के वेग में गति बढ़ जाना, नाड़ी तीव्र जलन और उपद्रव होते हैं। ऐसी अवस्था में इस रसायन के अभ्रक भस्म और गोदंती भस्म के साथ उपयोग से फुफ्फुस विकार नष्ट होकर हृदय और नाड़ी की गति में सुधार हो जाता है और कास तथा ज्वर आदि रोग भी नष्ट हो जाते हैं। आंतों के विकारों को शमन करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। पाचन क्रिया में गड़बड़ी होने से आंतें कमजोर और शिथिल पड़ जाती हैं, फिर ज्वर उत्पन्न हो जाता है। क्रम से यह ज्वर सन्निपात रूप में प्रकट होकर आंतरिक सन्निपात में परिणत हो जाता है। इसमें हृदय शिथिल हो जाना, समूचे बदन में दर्द, शरीर कांतिहीन, शरीर की सुंदरता चले जाना, सिर में दर्द, खांसी आदि उपद्रव होते हैं। ऐसी भयंकर अवस्था में हृदय को ताकत देने एवं आंतों को सुधार कर उपद्रव सहित ज्वर को नष्ट करने के लिए महालक्ष्मी विलास रस का शंख भस्म के साथ प्रयोग किया जाता है। कभी कभी आंतरिक सन्निपात अधिक दिन तक रह जाने से रोगी बिल्कुल कमजोर हो जाता है, उसकी जीवनीय शक्ति निर्बल हो जाती है, हृदय की गति शिथिल तथा नाड़ी भी शिथिल चलने लगती है, रोगी का अस्थि मात्र ही शेष रह जाता है। ऐसी स्थिति में महालक्ष्मी विलास रस के मंडूर या स्वर्णमाक्षिक भस्म के साथ प्रयोग से बहुतों को लाभ होते देखा गया है। वात कफ ज्वर में शरीर ढीला रहना, संधियों यानी जोड़ों में दर्द होना, निद्रा, देह भारी हो जाना, सिर में भारीपन रहना, शरीर में आग सी लगना, स्नायुओं की विकृति, उंगलियां शून्य हो जाना, नाड़ी की गति क्षीण होना आदि उपद्रव होने पर महालक्ष्मी विलास रस श्रृंग भस्म के साथ प्रयोग बहुत लाभ देता है, क्योंकि यह प्रकोपित वात कफ को दूर कर उनके उपद्रवों को शांत कर देता है और हृदय को बलवान बनाकर नाड़ी की गति भी सुधार कर देता है। हृदय रोग में कमजोर मनुष्य को अधिक चिंता या शोक अथवा मानसिक परिश्रम करने से हृदय में एक प्रकार की घबराहट उत्पन्न होती है। इसमें नाड़ी की गति क्षीण हो जाना,
संपूर्ण शरीर पसीने से तर रहना, माथे पर ज़्यादा पसीना चलना, शरीर में कुछ कुछ कंपन, हृदय की धड़कन में वृद्धि, रक्तवाहिनी शिराओं में शिथिलता, जिससे रक्त के आवागमन में बाधा पड़कर शरीर शिथिल हो जाता है। कुछ काल के लिए देह का रंग, विशेषकर मुंह काला हो जाना, कमजोरी के कारण चक्कर आना, आलस्य बना रहना, रुक रुक कर श्वास आना, छिद्र श्वास के लक्षण उपस्थित हो जाना आदि लक्षण होते हैं। ऐसी दशा में महालक्ष्मी विलास रस के मोती पिष्टी या प्रवाल चंद्रपुटी के साथ मधु में मिलाकर उपयोग से हृदय की निर्बलता तथा रक्तवाहिनी शिरा की शिथिलता दूर हो, संपूर्ण शरीर में रक्त का संचार हो, नई स्फूर्ति उत्पन्न हो जाती है। वातजन्य काश यानी खांसी में यह खांसी पुरानी होने पर सूखी खांसी के रूप में परिणत हो जाती है। रोगी बहुत कमजोर हो जाता है। थोड़ा सा भी परिश्रम करने पर खांसी का प्रकोप हो जाता है। श्वास की गति तेज हो जाती है, साथ ही खांसी भी होने लगती है, जिससे रोगी घबरा जाता है और बेचैनी भी बनी रहती है तथा हृदय की गति भी बढ़ जाती है। कभी कभी हाथ पैरों में सूजन भी हो जाती है। ऐसी परिस्थिति में महालक्ष्मी विलास रस के शुद्ध टंकण या अपामार्ग क्षार के साथ मधु में मिलाकर प्रयोग करने से उत्तम लाभ होता है। कफ प्रकोप के कारण जठराग्नि मंद हो जाना, मुंह का स्वाद मधुर तथा मुंह के अंदर कफ लिया हुआ सा बना रहना, अन्न में अरुचि, शरीर में सुस्ती, कोई भी काम करने की इच्छा न होना, कमजोरी अधिक मालूम होना, शरीर में दर्द होना, मंद मंद ज्वर रहना, मंदाग्नि और अपचन के कारण पतले दस्त होना, दस्त होते समय पेट में मरोड़ उठना, हाथ पैर में दर्द, नाड़ी कमजोर हो जाना आदि लक्षण उपस्थित होने पर महालक्ष्मी विलास रस के प्रयोग से प्रकोपित कफ शांत हो जाता है और पाचक पित्त जठराग्नि प्रदीप्त होकर अन्नादिक पचाने में समर्थ हो जाता है। जलोदर में यकृत और प्लीहा की वृद्धि होकर पेट में जल संचय होते होते यह रोग उत्पन्न होता है। इसमें हृदय एकदम कमजोर हो जाता है और मन घबराता है। पसीना आना, थोड़े से ही परिश्रम से थकावट, पेट में दर्द, रक्त की कमी, हाथ पैर में सूजन, सिर भारी रहना और दर्द होना आदि लक्षण होने पर महालक्ष्मी विलास रस पुनर्नवाष्टक या केवल पुनर्नवा के क्वाथ के साथ देने से अधिक लाभ करता है। महालक्ष्मी विलास रस अवरक वस्त्र, शुद्ध गंधक, शुद्ध पारा, भंग भस्म, स्वर्णमाक्षिक भस्म, ताम्र भस्म, कपूर, जावित्री, जायफल, बिदारे के बीज, शुद्ध धतूरे के बीज, सोना भस्म, रौप्य भस्म, पारा गंधक की कज्जिली आदि के मिश्रण से और पान के रस में घोंटकर इसकी गोलियां बनाई जाती हैं। महालक्ष्मी विलास रस एक एक गोली सुबह शाम क्षय रोग में 64 प्रहरी पीपल और मधु के साथ, हृदय रोग में अर्जुन छाल के क्वाथ से, प्रमेह, नपुंसकता, शुक्र स्त्राव और श्वेत प्रदर में 2 रत्ती शिलाजीत और दूध के साथ, सन्निपात में पान के रस के साथ, बात व्याधि में रासनादि या दसमूल क्वाथ के साथ, संग्रहणी प्रवाहिका और जीर्णोत्सार में सौंठ का चूर्ण और मधु के साथ, उदर विकार में पुनर्नवा के रस के साथ, बल वीर्य की वृद्धि के लिए मक्खन मिश्री के साथ तथा अजीर्ण और मंदाग्नि में भुना हुआ जीरा और मधु के साथ देने से बहुत शीघ्र लाभ होता है। प्रतिशयाय में पान में रखकर सेवन करें। बात श्लेष्म ज्वर में अदरक का रस या मधु से दें। जीर्ण सिरह शूल में पत्थादि क्वाथ के साथ देने से
यह रसायन अत्यंत लाभ करता है। महालक्ष्मी विलास रस बैद्यनाथ, डाबर, दूध पावेश्वर आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।